कीमत में, खिलौने ले लो खिलौने, पुराने खिलौने आधी कीमत में। खिलौने आजो आजो बच्चों आजो खिलौने। भैया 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 ये खिलौने ले लो आधी कीमत में। मैंने क्या करना है, ये तो छोटे बच्चों के लिए है। हाँ। घर में कोई छोटा बहन भाई तो कहना मेरे थोड़े से खिलौने बिक गए हैं, अब ये थोड़े से खिलौने बच गए हैं, ये तो ले लो। अच्छा ठीक है। क्या कीमत है इनकी? आधी कीमत है। मुझे एक गन दे दो। ये कितने की है? ये 100 रुपए की है। अच्छा ठीक है, ये उठा दो। अरे ये तो टूटी है, ये धोखा लगा रही हो। ये टूटती नहीं है, ये इसका डर नहीं, ये टूट भी जाती है और ये जुड़ भी जाती है। ये तो चलती ही नहीं, यहाँ से चलती है। भैया मेरे पास स्कूटरी, चेयर्स और साइकिल है, ये सब आधी कीमत में है। कीमत तो बहुत थोड़ी है और बहुत अच्छे भी खिलौने हैं। ऐसा करता हूँ और कम करवा लेता हूँ, मजबूरी भी शायद इसकी होगी। ये स्कूटरी और साइकिल और ये चेयर कितने की है? ये भी भाई आधी कीमत में। तुम्हारी कोई मजबूरी है क्या? ये क्यों दुकान बनाई? ये कोई दुकान नहीं है, तो फिर तुमने क्यों ये किया हुआ सब कुछ? अपने खिलौने क्यों बेची? तुम्हारी उम्र तो खेलने की है, तो फिर ऐसा क्यों कर रही हो बहना? मेरे पास तो सब कुछ है, लेकिन जहाँ पर सैलाब आया है वहाँ के बच्चे डूब रहे हैं और उनके पास खाना भी नहीं है और घर उनके टूट गए हैं। मैं उनकी हेल्प करना चाहती हूँ इन पैसों से। इसकी सोच भी कितनी अच्छी है और मैं मजबूर भी कर रहा था और लालच भी कर रहा था। चलो मैं भी आपकी हेल्प करती हूँ। ये गन भी आप ले लो और ये पैसे भी आप रख लो मेरी तरफ से। थैंक यू भाई।